एक के बराबर दो हो गए थे। गैंगटॉक के बारे में आज जा रहा है ये भी सर्विस के लिए कानपुर के वन ऑफ द बेस्ट डॉक्टर आदिल भाई के पास। चलो हेलो वेलकम बैक टू द चैनल दोस्तों। उम्मीद है मैं दिख रहा हूँ थोड़ा थोड़ा आप लोगों को। कैसे हैं आप सब लोग, कमेंट्स में बताइए। आज जा रही है हमारी गाड़ी सर्विस होने, और बाकी एक हमारी जो HF डिलक्स है वो आज शायद सेल हो जाएगी। तो इसको करते हैं सीधे। आदिल भाई की दुकान जो है वो मरे कंपनी पुल के नीचे है। मरे कंपनी पुल ये फूलबाग के पास में है, कानपुर वालों को तो पता ही है। जब से जो है ने रास्ता पीछे वाला बंद किया है तब से यहाँ पे काफ़ी भीड़ और सब लगना शुरू हो गया है। मेट्रो के चक्कर में सब बंद हुआ है। खैर मेट्रो बन जाएगी तो काफ़ी अच्छा लगेगा। तो अभी ये गाड़ी जैसे कि बताया डिलक्स जाने वाली है, तो दूसरी गाड़ी का ही पता करना ज़रूरी है। तो अब दूसरी गाड़ी हम स्कूटी सोच रहे हैं। भैया जी TVS का शोरूम मिल गया है। अब एंटॉर्क की जांच की जाए, पहले पता किया जाए थोड़ा क्या है एंटॉर्क का सीन। चलो बाइक तो दिख ही नहीं रही है। चलो पहले गाड़ी धुलवा लें, उसके बाद सर्विस कराते हैं। ना किसको दबाना? ये कैलिपर को अच्छा इस तरह से दबा देंगे तो पिस्टन अंदर चला जाएगा और ये गैप बन जाएगा। फिर ये पिन निकाल के ये निकाल दो, उसके बाद स्पैड बाहर आ जाएगा। बिना खोले टायर खोले स्पैड बाहर 5 मिनट में। या फिर लिया ये देखो कुछ वैसा ही नहीं रहा। इससे प्लेट भी कट जाती है ज़्यादा खराब होने में। एक पहले ये लगाया, उसके बाद दूसरा लगाया और फिर उसके बाद पिन लगा दो भैया। डन।
ये होता क्या है? जाली है जो कचरा वचरा होता है तो फिल्टर करके और चढ़ता है ऊपर। अच्छा, ऑयल फिल्टर खोले। तो ये 256 GB हटा के 512 GB लगाया है। लगाकर हम ओरिंग कर रहे हैं इसके। ये आ गया ऑयल फिल्टर। तो लगाते समय ये ध्यान रहे कि ये जो हिस्सा है ये अंदर जाएगा। अगर इसको उल्टा लगा देंगे तो ऑयल नहीं चढ़ेगा। ऑयल नहीं चढ़ेगा तो इंजन सीज हो जाएगा। तो ये रबर वाला हिस्सा अंदर साइड कर थोड़ा पीछे। मार्केट में मोबाइल है भाई। हाँ, ले जाओ। पीछे का ब्रेक रोलन का लाना बेटा। क्या सौ मोटल का है? 1550 ग्रेड। ये मोटल वाले भी रिकमेंड करते हैं 1550 भी, या तो फिर ये क्या करेंगे उससे। वो कितनी तगड़ी है इसकी। गाड़ी खुश हो जाएगी मेरी। कहे क्या खुशबू है इसकी। भाई बोलेगी कड़क है। तो समय हो चुका है 5 और अभी हम आए हैं गाड़ी की सर्विसिंग करा के घर। काफ़ी लेट हो गया क्योंकि काम भी काफ़ी था गाड़ी पे। और लास्ट टाइम हमने सर्विसिंग के टाइम पे ही काम कराया था और काफ़ी बातें भी हुई यहाँ भी भाई से। तो इस चक्कर में थोड़ा टाइम हो गया। गाड़ी फायर सर्विस वगैरह चलाने के बाद इतनी अच्छी चल रही है ना, दिल खुश हो गया देख के मेरा। तो किसी की जिसको वीडियो अच्छा लगे, बाइक से रिलेटेड जिसको वीडियो मतलब ये अच्छा लगा है वो लाइक करे और शेयर भी कर सकता है चाहे तो, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में। और बाइक हाँ, एक मैं स्कूटी की बात कर रहा था। तो स्कूटी देखिए डिसाइड हो चुकी है, शायद वो आपको अगले ब्लॉग में दिखेगी कि कौन सी स्कूटी मैं ले रहा हूँ।